Quiet and harmonious, and be free from quarreling, free from dissension. He said, I want in here all my buds to be united. I don't want my buds to have any separate interests. One of the grihasthas, you see, we have, it's kind of a cupid look, because inside there's a cupid bookmark that has even more instructions from Srila Gurudev. And on the bookmark, one grihastha is asking Gurudev, how can I satisfy your mission so that the Gauravani will go on forever, as you said you wanted it to? So he said, you can speak to all of our sannyasis and senior preachers to give up all their false pride, false ego, quarrelsome nature, self-interest, and be united and harmonious, and then my Gauravani will go on forever without any obstacles. Just one little story he tells in here, as if for example, the sage and the scorpion. There's two friends who are sages who are drinking water from the river, and one of them picks up a scorpion who is drowning. Since he was a scorpion, he bit the hand of the sage, and the sage's hand jerked, and he fell again into the water. So the sage picks him up again, and again his hand got bitten. So his friend asked him, why do you keep trying to save the scorpion? In return for your compassion, he's only biting you. Stop. So the sage said, why? Why should I stop? He's my guru. He's teaching me, don't change your nature. No matter how much I try to help him, he's not changing his nature as a scorpion. So he's teaching me, don't change my nature as a compassionate sage. Keep being compassionate. Keep trying to help others. For one last example, Bhrigu Muni was appointed by the sages in the heavens to see who is the absolute truth, Brahma, Vishnu, and Shiva, or Shiva. So he went to Lord Brahma, who is his father, and didn't offer his obeisances. So Brahma became very enraged, but then he tried to control himself. Then he went to Lord Shiva, and he started blaspheming him, offended by words. And Lord Shiva was about to kill him, but Parvati begged him to manifest the mode of goodness. So he calmed down. Then he did a corporal offense by body to Lord Vishnu. He went to the place where Lord Vishnu was lying down on stage and being massaged in his lotus feet by Lakshmi Devi. And he went right up to Lord Vishnu and kicked him in the chest. So what did Lord Vishnu do? Did he say, don't you realize that I'm senior to you and you should offer your obeisances to me? That was an apparat and you're going to hell. No, Lord Vishnu replied by saying, he stood up and he said, oh, please forgive me. Please accept my humble respect. You're such a great sage. My feet are so hard, or my chest is so hard, and your lotus feet are so soft. Please forgive me if I caused you any pain. So Gurudev is teaching by these very beautiful stories. I don't know if you can see this, but this is one of the very unique pictures, photographs of Gurudev. In this excerpt where he says, you can only chastise someone if you have the power to transform him. So here, Gurudev in Brisbane is walking up the stairs with Sripad Bhajanath Prabhu, and his arm is up, like this. And this picture is not doctored by Photoshop. There's a big effulgent light with rays coming out from his palm. The book is now available. There aren't that many copies, so it's first come, first served. Extremely inexpensive, and one of the most important services that we can do for Gurudev now, where he'll be fully present with us, is in harmonious relationships.
And this is actually a how-to book, how to avoid quarreling, how to be united, how to be free from criticism. So we request that you kindly come to the book table, take as many as you can, and bring it back to your countrymen and citymen. Thank you so much. I think you better to have a professor go there. Somebody in the I prefer to pass off to Sri Guru this book of a party and to do this. Oh, I thought it was Hare Krishna. We have heard about the presentation of Radhaji and Sarvamidhi about Guru book application and new book has come. How to will we live together in harmony? So please read this book. आप लोग जानते ही हैं श्रीमती उमा जी ने पूरा विश्व में प्रचार कर रहे हैं कर रही है यू नो दैट उमा जी स्पीकिंग ऑल ओवर वर्ल्ड सो आई थिंक यू बेटर वन कैन स्पीक समथिंग इफ यू टेक सम टाइम यू कैन वेट फ्यू मिनट्स नो प्रॉब्लम आफ्टर 5 मिनट्स यू कैन कम सो आई एम रिक्वेस्टिंग श्रीमान Dr. Sadhu Maharaj, Sri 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 Mayapur. After that, Srimati Maharani Ji. Hare Krishna. Because Chaitanya Prabhu, Chaitanya Prabhu like the sun and the moon,
made only by their own sweet will, which happened. And then Śrī Caitanya Mahāprabhu discovered the place which Ananda was hiding in, and then he introduced all his devotees. So the other respect of the teachings here is that you can follow the Mahabhagavat or follow Bhagavan himself, like Śrī Caitanya Mahāprabhu is, so that you can find another aspect of Bhagavan, Nityananda Prabhu, or another pure devotee. So it's very deep tattva behind this. And then, also Lord Brahma, when he was trying to cheat Krishna during Prabhupada Vimohana Leela, and finally was cheated himself by the Lord, he prayed to the Lord, and for a long time he couldn't really understand if he was forgiven or not. So he was begging the Lord, oh please, oh Lord Krishna, please, in my next lifetime, please put me in very, very low, insignificant circumstances so that I wouldn't be at all proud of my position. And Lord Chaitanya has put him in a Muslim family in this lifetime. So he was born as Haridas Kapoor. And although he was born in a Muslim family, he was called Yavan Haridas. He was very, very exalted devotee. And Lord Chaitanya Mahaprabhu was relishing his instructions on the supreme position of the holy name. And Śrīla Bhaktivinoda Thakura has revealed us these truths from Śrīla Haridas Kapoor in his most famous book, Śrī Harinama Chintamani. So he heard this conversation between Chaitanya Mahaprabhu and Haridas Kapoor. So that's the meaning of Kumbhavi. And there's also Ishadhyan. Ishadhyan were meditating on the Supreme Lord in this place, on the two Lords, Nityananda and Gauranga Mahaprabhu. So then by very good fortune and come to the very place which Chaitanya Mahaprabhu took birth. And we remember how Śrīla Gurudeva was leading us to that very place of Yogapith. We're coming on the footsteps of the other members of Guru Parampara. As Śrīla Bhaktivinoda Thakur, with the help of Śrīla Jagannath Das Babaji Maharaj, discovered that place. When Śrīla Prabhupada Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was cultivating that place, they were propagating his glories over the world. So in the same way, our Guru is propagating the glories of that place. And we remember, even last year, Śrīla Gurudev came to Gopabhis personally and gave wonderful, wonderful harikas out there. So Gurudev was always remembering very sweet pastimes of Śrī Caitanya Mahāprabhu being performed there. And I will just give a short glimpse of those pastimes, some of those pastimes. When Śrī Caitanya Mahāprabhu was born, his name was Nimai, because he was born at that very Neem tree, which is now present in that very place. And Mother Shashi and other ladies, they gave him this protective name, Nimai, because it comes from the word Neem. The tree Neem is very protective against the evil spirits and all evil omens, etc. So that's why the name was given Nimai also. The elder sisters which were born before him, they died young, they were infants. That's why the name was supposed to protect him. When Nimai was very, very young, all of a sudden he was noticed riding a snake. It's no surprise because his Lord Vishnu is always on Anantadeva. And he was happily lying on the snake, and all members of the family and all the surrounding ladies were very, very worried about that. As nothing happened, he stood up and continued running around. And Śrīla Gurudeva was always mentioning another pastime when thieves came to steal golden and diamond ornaments which were decorating Nimai. Then they wanted to carry the child somewhere away to the forest, while
of Yamanai was such that they lost their way and were circumambulated the whole area and very soon were back at the entrance gate of the house of Jagannath Mishra. So at that time the family members, Mahaprabhu and Yamanai, were very, very worried where it disappeared. And oh, such two good people, they brought Yamanai here. And strangely enough, they immediately ran away. Oh, good people, please wait, please receive some remuneration from us, because we want to give you something very valuable. We have brought our precious child back. Actually, those were thieves. And Sri Chaitanya Mahaprabhu, he cheated them. Also, in this childhood, Nimai was very, very naughty. He was the leader of a gang of street children, and everybody was afraid of his tricks. And then once he was sitting on a pile of broken pots, those pots which were thrown after they were used after containing rice, dal, and other foodstuffs. So he was sitting, and that was in the period when father forbade him to go to school because he didn't want Nimai to become like Vishwarup. Vishwarup took sannyas at the age of 19, and Nimai was very clever and he was very keen on studying, and Jagannath Mishra was forbidding him that. So Nimai was just breaking everything around, and for once he was just sitting on a pile of broken pots. And father said, oh, why do you sit in this impure place? How come it is a pure place? This is pure place because it's an element of earth. Element of earth is distributed everywhere all over the globe. Why can I say this is impure? So, oh, mother and father thought that, oh, he's becoming too clever. Yeah, so, these various sweet pastimes happened there. Also, Shiloh there always was mentioning the pastime of defeating Keshava Kashmiri. Keshava Kashmiri was a very, very proud logician, and he was actually Digvijay. He defeated pandits from all directions, and then he came to Navadvip because Navadvip was the place of top scholarship. All scholars were studying there, and it was a matter of prestige to be studying in Navadvip. And when Keshava Kashmiri one day was about to find Nimai, because he was the leader of all the scholars of this area. And finally, when he came there, it was very, very beautiful evening. Nimai was seated, surrounded by all of his students. And it was very, very wonderful seeing. He was like the moon surrounded by stars. And Pandit Ji said, is that Nimai Pandit? Yes, somebody said that's Nimai Pandit. But Vaishnava wasn't giving a signal to stop. So I'm leaving this pastime to the next speaker. Ji Gauranga Mahaprabhu Ki Jai. Mahaprabhu Ki Mandala Parikrama Ki Jai. Oh, Nimai Ji. Hare Krishna. Yes, apart from Sri Pandu Maharaj, it was on the day. Now, one of you speak any language you prefer. Kumari, you can tell me about it. Any language you can tell me about it. Banga, Hindi, you can Radhika Hari Sadhana Re
have to apologize for my non-religious position. My most beloved spiritual master, Bhaktivedanta Bhagavan Goswami, Bhaktivedanta Narayan Goswami, and very shared cosmic master. And then offer my obeisance to the lotus feet of Bhaktivedanta Goswami Maharaj, and also who are present in this assembly to carry my godmother, all sannyasi and all the devotees, my guna. I could not speak more clearly or distinctly.
Hare Krishna, dear heart of humanity, what is our selfish desire? How pretty part of our beloved Param Gurudev? How often Gurudev they continue Param Gurudev mission? In the same way, she is expressing her idea how to continue the Gurudev mission, be combined and be harmonic. Thanks for this to humanity. आप लोग सब इधर आए हैं इसके कारण पहले तो गुरु जी के कारण इसके बाद परिक्रमा फर्स्ट ऑफ ऑल वी असेंबल हियर टू लिसन द जोड़ी ऑफ श्री गुरुदेव देन टू परिक्रमा एंड फॉर योर महाप्रभु कामना करो सभी के श्री से बाद डॉक्टर विष्णुदेव महाराज गुरु जी की महिमा कुछ हिंदी भाषा में हमारे पास वर्णन करें श्रीपाद विष्णुदेव महाराज हिंदी भाषा में भगवान की सेवा के लिए होना चाहिए
और कर्म और ज्ञान भक्ति की सेवा करते हैं, भक्ति का आरोप नहीं कर सकते हैं। और फिर गुरु जी ने कहा कि देखो चाणूर मुस्लिम के भगवान को आनंद प्रदान कर रहे थे, भगवान के साथ में मल्ल विदा करना चाहते थे, भगवान को वीर रथ के आस्वादक है। गुरु जी ने कहा कि भगवान श्री कृष्ण सभी रस का आस्वादन करना चाहते हैं, उनको मल्ल विदा भी बड़ी अच्छी लगती है, पर चाणूर मुस्लिम भक्ति नहीं कर रहे थे क्योंकि वो भगवान को पीड़ा देना चाहते थे। पर भैया यशोदा कृष्ण को बांधना चाहती है, कृष्ण बनना नहीं चाहते है, कृष्ण अपने सखाओं के साथ में खेलना चाहते है। मगर भैया यशोदा थोड़ी बहुत कृष्ण को पीड़ा देती है पर कृष्ण के भले के देती है कि आगे चलकर ये बड़ा चोर डाकू न बन जाए। तो ये सिद्धांत तो सुनकर मेरा हृदय एकदम उन्मादित हो गया। और उसके बाद में पूज्य पाद माधव महाराज जी ने बड़ी सुंदर फिल्म में ठाकुर की कथा कही और उसमें ड्रामा भी हुआ, उसमें दिखाया गया है कि कैसे विलुम्बर ठाकुर एक वेश्या के प्रति आकृष्ट हो गए। उसके बाद में वेश्या के इशारे से वो वृद्धाम की ओर चल पड़े, रास्ते में एक बनिया के पत्नी के प्रति आकृष्ट हो गए, फिर उन्होंने अपनी आंखों को फोड़ डाला और स्वयं फिर काजिया दह में वो कदम कुर्सी के नीचे स्थित होकर भजन करने लगे। उसके बाद में स्वयं कृष्ण भगवान राधा रानी को लेकर आए, फिर फिल्म में ठाकुर जी ने राधा रानी के चरण पकड़ लिए और कहने लगे कि मैं चरण को छोड़ूंगा नहीं, मुझे एक वर दो। राधा रानी ने कहा क्या वर चाहिए, मुझे आंखें दो। आंखें प्राप्त की, जुगल किशन का दर्शन किया और फिर और कहा कि मैं आपके चरण तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक आप मुझे और एक वर नहीं देती। राधा रानी ने कहा और क्या वर चाहिए, बोले मुझे फिर से अंधा कर दो, मैं फिर से माया को नहीं देखना चाहता। तो ये कथा सुनकर तो मैं रोमांचित हो गया। जैसे फिल्म में ठाकुर कहते थे चिंता हरमणि जय सो मंदिर गुरु में शिक्षा गुरुष्य भगवान शिवी जब पाद कल्प पल्लव शेखनेशु लीलावते जय श्री। चिंतामणि को प्रणाम किया है, अपने भरतम दर्श गुरु को प्रथम प्रणाम किया है, अपने सोमगुरु नामक सोमगिरी नामक शिक्षा गुरु को दूसरा प्रणाम किया है और फिर अपने शिक्षा गुरु बताए स्वयं श्री कृष्ण को जिनके सर के ऊपर बहुत इच्छा है। और इसमें और एक सिद्धांत पता चला गुरु के मुखारविंद से कि जो शुद्ध वैष्णव होता है, शुद्ध गुरु होते हैं, उनके हृदय में तो परमात्मा होता ही नहीं है, होते हैं स्वयं गोविंद। इस तरह सिद्धांतों की कड़ी के ऊपर कड़ी चलते रही और काफी सिद्धांत पता चल गए और उन्हें आनंद से उत्पाद होने लगा। तब गुरु जी की किताबें आने लगी। एक दिन मैं गुरु जी के साथ में मॉर्निंग वॉक में गया बैगर में, उसके बाद माधव महाराज जो गुरु जी के साथ में चलते थे और गुरु जी ने कहा क्या आपको कोई प्रश्न है क्या। तब मैंने सोचा कि गुरु जी को कुछ प्रश्न पूछना चाहिए, तो मैंने गुरु जी से पूछा कि गुरुदेव हम आपको संतुष्ट कैसे कर सकते हैं। तब गुरु जी ने मेरे आंखों में आंखें भिड़ा कर कहा कि देखो क्या तुम मेरे लिए अपनी जान दे सकते हो। अरे मैंने मेरे गुरु के लिए भक्ति प्रज्ञान ईश्वर गोस्वामी महाराज के लिए जान कर दी थी और भक्तिवेदांत स्वामी महाराज के भक्ति सिद्धांत सरस्वती पाठ के शब्दों को पूरा करने के लिए पाषाण देश के प्रचार के लिए जब वो जलदूत पर चढ़े थे, कई बार उनके ऊपर ऐसे संकट आए जानलेवा संकट, वो सबको पार करके उन्होंने विश्व विजय प्राप्त किया। क्या तुम मेरे लिए जान दे सकते हो, तुम सचमुच मेरे शिष्य हो। उसके बाद में गुरु जी ने मुझे बृहद भागवतामृत नामक ग्रंथ का अनुवाद करने को कहा। पहले भी तो बहुत कठिन था, उसके बाद में भाषा अतिशय कठिन लगती थी, और ये सिद्धांत का सागर है। और तब मैंने देखा कि गुरु जी की अहित की कृपा थी कि जब पूज्यपाद तीर्थ महाराज मठ में आए थे तो गुरु जी ने सबसे पहले ये बृहद भागवतामृत नाम ग्रंथ ही तीर्थ महाराज जी के हाथ में थमा दिया था। क्यों? क्योंकि हमारे सभी गोस्वामी सतत देखते हैं श्री सनातन गोस्वामी और श्री सनातन गोस्वामी ने संबंध अभिनय और प्रयोजन तत्व के सभी जो गिरे मूर्ति है इस ग्रंथ में संग्रहित किए हैं। इसमें श्री गोपाल मंत्र का महिमा भी बताया गया है। और जब ग्रंथ भागवतामृत का अनुवाद करने लगा तो उसमें नाम का महात्म्य है, श्री चैतन्य महाप्रभु का महात्म्य है। एक एक श्लोक पढ़कर तो मैं आनंद से जगत हो जाता था। अपने दैत
अपनी दयिता राधारानी का भाव समझने के लिए चैतन्य महाप्रभु आए थे। भक्त रूप धारण करके आए थे, भक्त बनने का लोभ हृदय में धारण करके चैतन्य महाप्रभु आए थे। जय की कनक धामा, इनका शरीर जो है सोने के रंग का है और इनका नाम है कृष्ण चैतन्य। सनातन गोस्वामी कहते हैं ये चैतन्य महाप्रभु जो है उनका एक नाम है कृष्ण चैतन्य। ये सदा के इनका नाम जैसे निमाई पंडित है गौर है वैसे कृष्ण चैतन्य भी इनका परमानेंट नाम है। बलि रेशा श्री सुखो रेशा और ये शक्ति माता के पुत्र है और उसके ऊपर श्री गुरु जी के प्रकाश का वृद्धि बढ़कर बड़ा आनंद होता था। उसके बाद में नाम का भी महत्व है, ग्रंथ बालों का उनमें पड़ा। उसमें कहते हैं कि जय की जय के नाम आनंद रूप मुरारे वीरभद्र धर्म ध्यान पूजा चंद्रम सतम सत्ता मुक्तम प्राणी नाम परम अमृतम एकम जीवन भूषण में जय की जय की नामानंद रूपम उदारे वीरभद्र धर्म ध्यान पूजा यज्ञम मतलब अभी ध्यान करने की आवश्यकता है तो पूजा करने की आवश्यकता है और यज्ञ करने की आवश्यकता है। सभी धर्मों का सार ये नाम है। भगवान का नाम को श्रवण करो, भगवान के नाम का जप करो। भगवान का नाम यदि कोई दिखता है पीतल में या तांबे में उसको स्पर्श करो। भगवान के नाम का स्पर्श करने से स्मरण करने से जप करने से कीर्तन करने से भगवान के नामाक्षर का दर्शन करने मात्र से जीव पुण्य प्राप्त करता है, भगवान का नाम प्राप्त करता है। ये सिद्धांत सुनकर मुझे बड़ा आनंद आया। मैंने कहा कि देखो मैं यदि गुरु जी के चरणों में नहीं आता तो शायद ऐसी किताबें मैं नहीं पढ़ सकता था, इनका अनुवाद नहीं कर सकता था। और मैं गुरु जी का चरित्र देखा कि गुरु जी सदा ही भक्ति करते रहते। मैं किताबें पहले पढ़ता था आप अवस्था में भक्त के क्या लक्षण होते हैं शांति रक्तिमान शून्यता आशा बंध समुत्कंठा शांति सब कुछ सहन कर लेते थे। गुरु जी कभी भी कंप्लेट नहीं करते थे। अभ्यर्थ कालात्मक जितना सहे गुरु जी का संघ किया उसके बाद माधव महाराज जी प्रताप जब गुरु जी बैंगलोर में आए गए तब मैं गुरु जी को बड़े करीब से देखा। गुरु जी एक तो का प्रणयन करते थे, नाम का जप करते थे या प्रचार करते थे और सब जगह उनको पिछले दिन स्फूर्ति होती थी। जब उसके बाद माधव महाराज के साथ गोटी भक्ति के मंदिर में गए तो वहां पुजारी ने कहा ये नरसिंह भगवान है, दुर्वासा मुनि ने इनकी स्थापना की है। तो मुझे ने कहा कि हम नरसिंह देव से कुछ नहीं चाहते हैं, हम सिर्फ राजा दास से भी चाहते हैं। इसके गुरुजी का भाव जो है विठलाचार्य के भाव के समान था। कृपया की यदि राधा बाधिता शेष बाधा की परंतु उसके मर्यादा योगे यदि गलती के किंचित मेरे हाथ होती तस्वीर विजय बरमणी पहुंचा मुक्ति शुक्तिया बताते मुक्ति को शुक्ति समझते थे कोपला समझते थे गुरु महाराज। और कृष्ण कहते थे कि हे कृष्ण यदि मेरे पर कृपा है तो मुझे राधा दास में प्रदान करें। वैसे तो हमें मालूम है कि श्री गुरु जी एक साधक का अभिनय कर रहे थे मगर गुरु जी ने हमें यही शिक्षा की है कि नृसिंह देव के पास में जाओ किसी कृष्ण के पास में चले जाओ राधा दास में छोड़कर कुछ नहीं मांगिए अन्य कुछ भी काम का नहीं है। इस तरह श्री गुरु जी अभ्यर्थ कालत्म और गुरु जी में विरक्ति पूरी भरी हुई थी। सब संपत्ति होती भी गुरु जी कोई भी संपत्ति का उपभोग नहीं करते और गुरु जी मान शून्यता कहीं भी जाके हरी कथा लेते थे, बड़े सत्य के साथ में प्रेम से बात करते थे। सामने वाला व्यक्ति कहां से आता है कितना भी गरीब परिवार का क्यों न हो कितना भी दीनहीन क्यों न हो गुरु जी सदा उससे प्रेम से बात करते थे। सामने वाला व्यक्ति अपने आप को हृदय सब कुछ गुरु जी के चरणों में अर्पित कर देता था। मैंने कितने भक्तों को देखा है जो भक्त मैं सोचा था कि कभी भी लोगे मठ में नहीं आ सकते पर गुरु जी के साथ में दो मिनट का संवाद किया उसके बाद में सोचने लगे कि हम लोगे मठ में ही रहेंगे और गुरु जी के चरण जो काम हम लोग घंटे घंटे प्रचार करते थे कथा लेने से नहीं होता था मुझे दो मिनट के अंदर अंदर से सबका हृदय परिवर्तन कर देते। और नाम गाने सदा रुचि गुरु जी सदा ही नाम का जप करते थे। आप व्यासर तन पर अधीन है गुरु जी की माला चलते रहती थी। गुरु जी कहते हैं कि मैं जब हवाई जहाज से जाता हूँ हवाई या अन्य जगहों पे कभी मैं 64 माला कभी मैं 2 लाख और कभी कभी मैं 3 लाख तक काम कर
नाम लगाने सदा रुचि। हमको कल्पना मैं तो कल्पना भी नहीं कर सकता एक लाख नाम क्या होता है, पर गुरु जी के लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। इससे देखा जाता है कि भाव अवस्था के जो भक्त के जो लक्षण है गुरु जी में पूरे हुए भय, पर आप ये नहीं कह सकते गुरु जी भाव अवस्था में थे, क्योंकि साक्षात धरी हुए न समस्त शास्त्र उत्पत्ता भाव में नहीं हो सकती। साक्षात धरी का एक दूसरा रूप श्री गुरु जी है, और गुरु जी अपने अपने आचार को दिखा दे रहे थे कि साधन में कैसा होना चाहिए। उसके साथ साथ में गुरु जी ने जो उज्ज्वल नीलमणि ग्रंथ लिया है वो देख के वो छोटा बुक जब मैं पढ़ा तो मैं सोचने लगा किस तरह का गुरु मैंने पाया है। ये उज्ज्वल नीलमणि ग्रंथ की जो टीका है उसमें जो लोचन लोचन टीका है श्री जीव गोस्वामी की और श्री विश्वनाथ चंद्र ठाकुर की आनंद चंद्रिका टीका है जो संस्कृत में है और उसका तात्पर्य हिंदी में दिया गया है, और एक एक श्लोक का मैं टीका पढ़ने लगा तो मैं सोचने लगा उनके जन्म में मैं ये टीका का अर्थ समझ पाऊंगा जो गुरु जी के हृदय में है। गुरु जी के बहुत सारे चमत्कार हमने देखे हैं। एक स्त्री गुरु जी के पास में आई बंगलोर में, उसके बाद दंडी महाराज से मिली और कहने लगी दंडी महाराज जी मेरे पेट में बच्चा है, बच्चा पैदा पता नहीं कैसा पैदा होगा, अपाहिज पैदा होगा। डॉक्टर ने दो अल्ट्रासाउंड टेस्ट किया है, हमको मालूम है डॉक्टर कहता है कि बच्चा अपाहिज पैदा होने वाला है। दंडी महाराज बोले मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरे गुरु जी आएंगे। तब वो माता जी गुरु जी का दर्शन करके आई, गुरु जी ने उसको आशीर्वाद दे दिया। उसके बाद में जन्माष्टमी को माता जी आई और कहने लगी कि जो बच्चा पैदा हो गया वो अपाहिज नहीं अच्छा पैदा हुआ। और ये गुरु जी का ऐसा लगता है कि गुरु जी चमत्कार भी करते थे पर कुछ बता कर नहीं थे। और सचमुच देखा जाए तो गुरु जी की ये महिमा है कि गुरु जी ने राधा रानी की महिमा इस दुनिया में प्रकट की। इस दुनिया में श्री भक्तिवेदांत स्वामी महाराज जी ने संबंध ज्ञान प्रदर्शित किया, कृष्ण के साथ हमारा क्या संबंध है। उसके बाद में यही गोलद्वीप में रहकर श्री भक्ति शिक्षक महाराज जी ने अविधेय तत्व के ऊपर प्रकाश डाला, मगर जो प्रयोजन तत्व है वो श्री गुरु जी ने उसके ऊपर प्रकाश डाला है। और इसलिए श्री कृष्ण गोविंद कौन सोच सकता था श्री गोविंद की व्याख्या कोई प्रकाशित होगी, मगर श्री पुजारी गोस्वामी की टीका बड़ी सुंदर रूप से मधुदीति के द्वारा श्री गुरु जी ने प्रकाशित करवाई। उसके बाद में गुरु जी ने श्री उनकी अंतिम जो कृति है उसमें श्री गोविंद भाष्य की रचना करवाई। श्री गोविंद भाष्य जो बलदेव विद्याभूषण प्रभु जी का सर्वोच्च कृति है उसका अनुवाद भी अभी हिंदी में प्रस्तुत हो गया है। और गुरु जी ने कहा कि ये गोविंद भाष्य श्री वेदांत सूत्र की जो गौड़ीय टीका है ये गौड़ीय शब्द से कहां से आया है, गूढ़ शब्द से आया है। हमारा जो तत्व है बड़ा मधुर है, गूढ़ जैसे मधुर होता है, इसी गौड़ीय शब्द आया है। तो गौड़ीय भाष्य ये गोविंद भाष्य प्रकाशित होना बड़ा उपादेय है, और जब तक कोई गोविंद भाष्य का अनुसरण नहीं करता है वो कैसे कल्याण धर्म में स्थित हो सकता है। इसलिए श्री गुरु जी ने इस गोविंद भाष्य को प्रस्तुत कर दिया है और इसका फिल्म हिंदी में प्रकाशन बात किया है, उसके बाद में उसको इंग्लिश और अन्य भाषा में जरूर अनुवाद होना चाहिए। इसलिए मैं देख सकता हूँ कि श्री गुरु जी ने सब कुछ जो किया है पूर्व आचार्यों के अनुगत्य भी किया है। श्री भक्ति स्वरूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज जी ने गोविंद भाष्य प्रस्तुत किया था बंगला भाषा में। उसके बाद में श्री भगवद गीता की जो टीका थी विश्वनाथ चंद्र ठाकुर की सारा सरस्वती टीका उसका भी मुझे हिंदी में अनुवाद करवाया। उसके बाद में चार संप्रदाय आचार्य का जो वैशिष्ट है पूज्य बाल जी महाराज जो है जहाँ चैतन्य मठ में गए थे, श्री पूज्य बिहारी प्रभु जी के आशीष, श्री भक्तिलाल तीर्थ महाराज जी के आशीष, श्री जति महाराज का बंगला ग्रंथ देखा उसका भी श्री गुरु जी ने हिंदी भाषा में अनुवाद किया। और मैं देखता हूँ कि आज श्री गुरु जी को झुकाचार्य करके उपाधि दी गई है, और सबसे देखा जाए तो हिंदी भाषा को जितना गुरु जी ने अलंकृत किया, जितना उसका ईश्वर ने बढ़ाया, सौंदर्य बढ़ाया, शायद दुनिया में किसी ने भी इतना हिंदी भाषा का सौंदर्य बढ़ाया नहीं होगा। इसलिए मैं कहता हूँ श्री गुरु जी को हिंदी भाषा का सबसे बड़ा साहित्य रत्न का पुरस्कार देना चाहिए, और ये पुरस्कार गुरु जी ने कोई बड़ी बात नहीं। और इसी तरह इंग्लिश भाषा को भी श्री गुरु जी ने इंग्लिश भाषा का भी ऐश्वर्य बढ़ाया है, शायद इंग्लिश भाषा में इतने ग्रंथ किसी ने नहीं लिखे होंगे। इसलिए श्री गुरु जी ने सभी भाषा का सौंदर्य बढ़ाया है, सभी भाषाओं का मान बढ़ाया है। इसलिए श्री गुरु जी के चरणों में मैं अनंत कोटि दंडवत प्रणाम अर्पण करता हूँ। श्री गुरु जी के लिए रिक्त परिकर है पूज्यपाद माधव महाराज, पूज्यपाद चंद्र महाराज और सभी अन्य गुरु जी के परिकरों के चरणों में अनंत कोटि दंडवत प्रणाम अर्पण करता हूँ। यही प्रार्थना करता हूँ कि श्री गुरु जी के जो रिक्त परिकर है जिन्होंने अपने प्राण तक अर्पण करके गुरु जी की
सेवा किया है, उनकी सेवा हम सदा के लिए करते रहे। और जितना प्रेम इन गुरु जी के नित्य परिकरों के हृदय में गुरु जी का प्रति है, उसका एक खून भी यदि हमको कभी प्राप्त हो जाए, ये नित्य परिकरों की कृपा से हमारा जीवन धन्य है। हरे कृष्ण। आप लोग कृष्णदेव महाराज जी से गुरु जी की महिमा श्रवण किया है। आपने सुना कि गुरु जी को युवाचार्य टाइटल मिला था। ये टाइटल दो संस्थाओं की ओर से दिया गया था, एक दिल्ली और एक बरसाना। ये आज तक ये पहली बार ये युवाचार्य उपाधि और किसी को अभी तक उन्होंने दिया नहीं। और इसके बाद भी पूरी का प्रवचन सुन करके अमेरिका के ह्यूस्टन में उसका मेयर श्री ऑनरेरी प्रेसिडेंसी और श्री लैंडर का ये उपाधि दिया था। आप लोग सब सबको पता नहीं, इसलिए मैं बता रहा हूँ। पूरी के ये प्रवचन सुन करके जो मेयर आए थे सुन करके तीसरे दिन आके सर्टिफिकेट देंगे पूरी को। हमने भागवत पत्रिका में से प्रकाश किया था। अब मैं श्रीपाद भक्ति जनता से अनुरोध करता हूँ बांग्ला भाषा में सुंदरता परिवर्तन के अंदर ठीक है हिंदी में बोलिए। 10 मिनट के अंदर गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय सदालय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय सद्भक्ताय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवहरि गौर भक्तवृंद बोलो हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। मैं सर्वप्रथम श्री गुरुपाद भद्म नित्यलीला प्रभुष्व विष्णुपाल अष्टोदश सदस्यी श्री श्रीमद भक्ति श्रीरो सिद्धांत गोस्वामी महाराज को चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग सदवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे पिता गुरुपाद पद्म मित्रिला प्रभुष्णु विष्णुपाद अष्टोदशत श्री श्री श्रीमद्भक्तिवेदांत नारायण गोस्वामी महाराज के चरण सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट एवं अन्य अन्य सन्यासी वृद्ध माता पिताओं को चरण में मैं यथायोग्य प्रणाम करता हूँ। श्रील महाराज जी मुझे आदेश दिए हैं कुछ गुरु जी की कथा सुनाने के लिए। अभी महाप्रभु कथा गुरु जी कथा सुनते हैं, क्योंकि गुरु जी की जो कथा है शास्त्र बताया प्रथम तो गुरु पूज्यम ततश्च ममार्चनम पूर्व सिद्धि आपनोति फल हवे। भगवान स्वयं कहते हैं अगर मेरी पूजा करने से पहले पहले गुरु जी की पूजा करनी चाहिए। गुरु जी की पूजा किए बगैर अगर मेरा कोई डायरेक्ट अगर कोई पूजा करे तो उसका सब निष्फल हो जाएगा। इसलिए गुरु जी की कथा है कृष्ण कथा ही गुरु जी की कथा है। इसलिए बताया भवतीय वार्ता। भवतीय वार्ता मतलब एक तो भगवान और उनका भक्त ये दोनों का ही भवतीय है। इसलिए दोनों की कथा ही जीव को कल्याण करने वाले हैं। इसलिए श्री गुरु जी की हम सब कथा श्रवण करेंगे। हरे गुरुपाद पद्म महाराज श्री श्री कुंती कहती है कहने कन्हैया जिस पर घर में एक अभिमान हो वो तेरा भजन नहीं कर सकता है। मतलब आधा बांग्ला खड़ा आता है जिसका अंदर में एक अभिमान हो वो तेरा भजन नहीं कर सकता।
इसका अंदर में चार अंकमान आ जाए, अगर इसका अंदर में चार या अगर गुण हो फिर मेरा तो नजर कर ही नहीं सकता है। बोले वो क्या है? बोले जन्मा ऐश्वर्य श्रुत श्री जब एक जन्म एक ऐश्वर्य एक श्रुत मतलब या और एक स्त्री स्त्री मतलब सुंदर था जब जिसको अंदर में की अभिमान है कन्या उतना भजन नहीं कर सकता है। लेकिन हमारे महाराज जी का अंदर में ये संपूर्ण रूप में ये चार गुण देखने को मिलता है। लेकिन अगर जिसको अंदर में चार गुण है इसको कौन हजम कर सकता है? बोले केवल सुंदर भक्त ही ये चीज को हजम कर सकते हैं। इसलिए जी कहते हैं बोले प्रभु का पाई चार बदल आई, इसका मतलब है प्रभु का ऐसे चीज है अगर जिसको प्रभु का मिले चार बदल आई, मतलब ऐसे कौन व्यक्ति होता है होते जिसको अगर ये पता नहीं आ जाए। लेकिन अभी हम देखेंगे हमारे गुरु जी का अंदर क्या क्या गुण था। बोले जन्म कहते गुरु जी ने कहा जन्म लिया है कौन सा कुल में? कहते गुरुदेव साधारण जगह में जन्म नहीं लिया, जहाँ पर प्रभु राम जब भगवान थे जब प्रभु राम जहाँ पर गए थे कहते बक्सर जिला में भगवान राम जहाँ पर सुंदर सुंदर लीला की जहाँ पर तारका को बध की वो एक धाम है और धाम में एक ब्राह्मण तिवारी परिवार में ब्राह्मण कुल में भी छोटे बड़े होते हैं एक अच्छे श्रेष्ठ ब्राह्मण कुल में गुरु जी का जन्म है। इसलिए जन्म दृष्टि से भी श्रेष्ठ रूप में जन्म हुए जन्म ऐश्वर्य ऐश्वर्य में गुरु जी साधारण काम नहीं कर रहे थे। गुरु जी उसी समय एक अच्छे पुलिस पोस्ट में अच्छे पुलिस पोस्ट में गुरु जी थे एक ऑफिसर पोस्ट में थे। इंडिया वाला को पता है अगर पुलिस को अच्छे पोस्ट मिल जाए पैसा पानी देकर पैसा आपकी जाए पुलिस इतना पैसा कमा देंगे। इसलिए गुरु से पुलिस का अच्छे पोस्ट मिले इसलिए गुरु जी अच्छे पोस्ट में थे। इसलिए कहते ऐश्वर्य दृष्टि में गुरु जी साधारण घर से जाकर आए नहीं अच्छे प्रचुर संपत्ति थे संपत्ति का अधिकार थे और ऐश्वर्य रूप में आप तो गुरु जी का ऐश्वर्य दे ही रहे हो। गुरुपाद वर्मा जब गौरी वेदांत समिति में रहते थे केवल कुछ दिन में जब गुरुदेव आए उन्हें कितने विभाग देखो क्या नाथ मंदिर बनाया क्या उन्हें मंदिर बनाया गोवर्धन का मंदिर को देखो कितने विशाल मंदिर गुरुपाद वर्मा बनाए दिल्ली कलकत्ता में भी गुरुदेव महामंत्री बनाए। इसलिए केवल चुटकी बजाते ही रिद्धि सिद्धि का उसको किसी भी तरीके से घूमते हैं केवल इच्छा मात्र से गुरुदेव इतना विशाल विशाल गुरुपाद वर्मा ये मंदिर को उन्हें स्थापित किया है। इसलिए जन्म ऐश्वर्य श्रुत श्रुत मतलब होता है ज्ञान। जैसे गुरु जी का अंदर में जो ज्ञान है अथाह ज्ञान है गुरु जी का अंदर में जिन लोगों ने देखा गुरु जी को उन लोगों को पता है। इसलिए जब हम सर्वप्रथम मथुरा में आया हम हर गौरी वर्ष में देखा तीन में एक बार पाठ होता है और कोई गुरुवर को शादी थी आए एक बार पाठ। लेकिन मथुरा में आ जाकर देखा गुरु जी एक एक दिन में चार चार बार कथा होती थी। एक बार तो गुरुदेव सवेरे बैठ करके कथा करते थे फिर दोपहर में फिर शाम को फिर आरती को बाद में चार चार बार एक के विषय को लेकर गुरुपाद वर्मा इतने डिटेल रूप में व्याख्या करते थे सोच नहीं सकते। इसलिए गुरुपाद वर्मा की आशीर्वाद से देखो यहाँ पर तो किसी को भी बढ़ जाओ एक वक्ता मिलना बहुत कठिन है। लेकिन हमारे यहाँ पर इतने वक्ता है इनका नंबर ही नहीं आता है। यदि सड़क पे हम सब बोलने के लिए थे मतलब गुरु जी की आशीर्वाद से गुरु जी की आशीर्वाद से एक गुरु जी मान एक स्पर्शमणि गुरुपाद वर्मा थे। जैसे स्पर्शमणि ने जैसे लोहे को स्पर्श कराने पर लोहे जैसे सुवर्ण सोने बन जाती है उसी तरह गुरुपाद वर्मा कृपा से उन्होंने जो स्थितियों को संन्यास दिया वो तो अथाह जैसे अगाध एक एक संन्यास की कथा सुना पता नहीं क्या हरि कथा बोल रहे संन्यास की बात सुन लो उनका जो ब्रह्मचारी कथा सुन रह जाओगे ब्रह्मचारी को बात सुनना छोड़ दो उनके जो महिला है गुरु जी के पास में जो आई माता है
श्याम राज देखो, कुमार सिंह देखो, हमारे कविता संगीता इन लोगों को देखो, लंदन फटने से गंगा माता गोस्वामी के हमारे जो सब गुरु बहन जी है, क्या उनकी कथा है, श्याम राज की कथा सुनो। ऐसी लड़का बड़े बड़े सन्यास जिनको सामने कुछ भी नहीं, दूसरे दूसरे जगह का सन्यास कुछ नहीं उनके सामने, ऐसे उनको अंदर में अलाव है क्या, चलिए आया कहाँ से, इसलिए इनको अंदर में ज्ञान है, ये ग्रंथ रूप में अभी महाराज जी बता रहे थे, इसलिए बताया तीन मृदंग है, जब एक मृदंग है जब साक्षात रूप में जिसको मृदंग कहते हैं, फिर गुरुपाद पद्म क्या उनको सुरेंद्र कंठ, क्या वो भजन गाते हैं, उनका भजन सुना नमामि सुरम और श्री रूप मंजरी पद, श्री रूप मंजरी पद जो भजन गुरुदेव गाए मुनि प्रवीण का गंध दे, क्या उनको कंठ है। अगर कोई भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज के पास में आते थे, सिर्फ केशव गोस्वामी महाराज कहते थे अगर भजन सीखना तो गौर नारायण के पास में जाओ, क्योंकि महाराज का ब्रह्मचर्य का नाम था गौर नारायण, यदि गौर नारायण के पास में जाओ भजन सीखने के लिए। इसलिए उनका जो ऐश्वर्य दूसरा मृदंग क्या है, जब बृहद मृदंग है, जब बृहद मृदंग रूप में जब ग्रंथ गुरु जी की हिंदीवासियों को करके इतने कृपा है, आप लोग सोच नहीं सकते, लगता है दुनिया में इतना ग्रंथ किसी ने मुझे लगता है प्रकाशित नहीं किया, जितने ग्रंथों को हमारे गुरुपाद पद्म ने किया है, केवल एक भाषा में नहीं पृथ्वी में जितने सारे भाषा है सारी भाषा में गुरुपाद पद्म, केवल साधारण ग्रंथ नहीं उन्होंने रस ग्रंथ को विचल करके उन्होंने रस ग्रंथ को उन्होंने प्रकाशित किया महाराज जी ने, इसलिए इनका जो क्या इसलिए कहते हैं जो तीसरा जो मृदंग है ये जीवंत मृदंग है, जीवंत मृदंग इसको कहते हैं साक्षात संन्यास रूप में जो भगवत भक्ति को प्रचार करते हैं, इसलिए गुरुदेव एक मृदंग एक बृहद मृदंग और जीवंत मृदंग रूप में महाभ्रम का जो भविष्यवाणी था पृथ्वी पे आशीर्वाद आदि राम सर्वत्र प्रचार करना ये भविष्यवाणी है, महाभ्रम ने जगत ही अपना अपना परिक्रम को द्वारा उन्होंने जगत में प्रचार किया है, लेकिन संपूर्ण रूप में महाभ्रम का पानी को अगर संपूर्ण रूप में साफ कर दिया तो किसने किया, हमारे गुरुपाद पद्म ने किया है, संपूर्ण पृथ्वी में महाराज कितने बार संपूर्ण पृथ्वी को प्रकट में किया, अभी तक इतना प्रचार रूप में कोई भी प्रचार अभी तक इतना रूप में कोई प्रकट नहीं किया है, कहते 32 बार संपूर्ण पृथ्वी को उन्होंने परिक्रमण से माधव महाराज समर्पित किया है, 34 बार संपूर्ण पृथ्वी को अभी तक उसने प्रचार इतने प्रचार नहीं किया है, इसलिए उन्होंने जीवंत मृदंग रूप में उनका जो अवदान है अद्भुत अवदान है, इसलिए जन्म ऐश्वर्य स्त्री मतलब होता है सुंदरता, महाराज जो देखो कितने बढ़िया है, जब मैं पहले बसरा में आया सुनकर की महिमा के साथ कोई नहीं अंदर बचपन से भावना थी देखो अच्छा हरी कथा थी, लेकिन सीखू कहा उसी समय मैंने सुना था पुरी में एक कोई एक नारायण महाराज वो रात्रि बसरा में बच्चों को हरी कथा सिखा देते हैं, इनका अंदर में आप सोच नहीं सकते उन्होंने उनको सिखाने का जो टेक्निक उन्हें जो सिखाने का नहीं चाहने पर भी जिस शैल रूप में वो सिखाते हैं बच्चों को श्लोक याद करवाना, और जब ये मथुरा मठ में थे तीर्थ महाराज श्री महाराज जिन लोगों ने थे आप सोच नहीं सकते, हम सुनते हैं अगस्त ऋषि का आश्रम जब रामचंद्र वनवास में गए देखा एक नेवल और सांप चुभ रहे हैं, देखा एक हिरण शेर की गोद में सिर चढ़कर के सो रहा है, उन्होंने जाकर उसको विपरीत जो खाचर खादर को देखा कई से तो मित्र भाव है वो समझ गए कि अगस्त ऋषि का आश्रम होगा, उसी तरह गुणपाद पद्म जब मथुरा मठ में रहते थे जिन लोगों ने उसी समय रहा उनको बताए गुरुदेव में क्या प्रभाव था, गुरुदेव रहते समय संपूर्ण आश्रम का जो परिवेश है आप सोच नहीं सकते, ये चीज हम लोग को अनुभूति है, उस समय सुमान जी देखो जिन लोगों ने उस समय गुरु जी को संग किए क्या उन लोगों ने बन गए, केवल गुरु का स्पर्श को था एक महान विद्वान बन गए, केवल गुरु जी की विभूतिता है, इसलिए गुरुवार पद्म करने में जो महिमा हम सोच नहीं सकते, इसलिए स्त्री रूप में जब अंधिया मठ में आया जब गुरु जी को हमने देखा हमने तो सोचा कि कोई अंग्रेजी है, क्योंकि गुरु जी का जो
एकदम कच्चा हल्दी जैसे रंग है और उनका जो आग है वो सबसे दुनिया से अलग है, नील आग है। इसलिए किसी किसी आग बोले बोलते कि नीला अंग्रेजी को स्ट्रेंथ होता है। ये गुरु जी का कैसे मतलब एक दिन ये सब अंग्रेजियों का भी एक दिन गुरुदेव बनेंगे इनका अगर वो लक्षण है। इसलिए समझे राधा रानी के अंगद आदमी को आगे करके उनको सखी रूप में रमण मंदिर रूप में ही श्री गुरुपाद वर्तमान यहाँ पर प्रकट हुए। इसलिए कहते हैं स्त्री सुंदरता अद्भुत सुंदरता आपको सुंदर को देख रहे हो क्या सुंदरता है। लेकिन सब कुछ रहते हुए भी गुरुपाद वर्म का जो भजन रिश्ता अद्भुत है। इसलिए इनका नाम क्या है तो इनका नाम नारायण है। हर का भी नाम इनका नारायण गुरुपाद भी ब्रह्मचारी का नाम भी गौर नारायण है। लेकिन जब संन्यास लिया तब भी उनका नाम गौर नारायण है। भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज कहते गुरुदेव जब नाम देते हैं एक नहीं गुरुदेव सभी का हृदय की बात जानते हैं। इसलिए नाम को साथ साथ में सारे काम भी गुरुदेव का दर्द होता है। देखो नारायण का क्या नाम है नारायण साधारण लोग बचाए नारायण को देखो नहीं रहते नारायण देखो तो रहते नहीं ये नारायण की जो नाम है भगवान का मुख्य नाम है नारायण मुख्य नाम है। इसलिए नारायण का साधारण अर्थ तो देखो जब लेकिन जो प्रेम अर्थ है एक अर्थ होता है नारायण नारायण अयानम नारायण समस्त जीव का जो आश्रय ये नारायण है। देखो कुछ कैसे इन्होंने इनके हृदय में विशेष वस्तु की साधारण लोग का हृदय में ये मेरा शिष्य मेरा शिष्य उसका शिष्य उसको शिष्य। लेकिन जो उदार चरित्र नाम वसुधैव कुटुंबकम अयम नीच पर वैदिक करना लोग से कथा जिनका हृदय बहुत छोटा हृदय है वो ये तैयार तैयार करते हैं। लेकिन गुरु जी का हृदय में ऐसे नहीं जैसे श्री जीव गोस्वामी को पास में नरोत्तम श्यामानंद श्रीनिवास ने उनको पास में सारे ग्रंथों का अध्ययन किया। हमारे गुरुपाद पद्म का अध्ययन में श्री जीव गोस्वामी का सिद्धांत केवल जीव गोस्वामी का सिद्धांत नहीं श्री रूप गोस्वामी का रस है। इसलिए श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर का जो रस है रस सिद्धांत की हमारे गुरुपाद पद्म में ये साक्षात रूप में एक बुद्धिमान स्वरूप है रस और सिद्धांत। इसलिए इनका जन्म देखो इनको पास में कैसे नारा नाम अयनम समस्त जीव का ही आश्रय है। देखो यहाँ पर गुरु जी को पास में कौन है इसको भी भक्त है मैं भी भक्त हूँ दूसरे श्री गौर भगत महाराज का श्री भक्ति प्रमोद सूर्य गोस्वामी महाराज का सारे लोग आ गए गुरु जी को चरण का आश्रय ग्रहण किया है। क्यों ग्रहण किया क्योंकि इनका हृदय में कोई मेरे तेरे भावना नहीं था उन्होंने सभी को अपना बोध कर लिया। उन्होंने मैंने देखा पास में रहते हुए गुरु जी के अंदर में जिसको अंदर में इतने भक्ति है वो उनको ही उतना ही आदर दिया। देखा जिन लोग को आचार्य सब कुछ दे कर गए सब दूसरे दूसरे शिष्य लेकिन ये सब जैसे माधव महाराज वो भक्ति बावन गोस्वामी महाराज शिष्य श्री हमारे तिंदु महाराज भट महाराज परिषद हम दूसरे दूसरे लेकिन गुरुदेव को एकदम गुरुपाद पद में जैसे हम लोग आदर करके गुरु जी को हम लोग प्रसन्ना किया क्यों उनके अंदर में ये महानता इनके अंदर थी। इसलिए इनके अंदर में जो नारायण जो नाम है ये एक नारायण नहीं नारायण का दूसरा अर्थ है नर मतलब होता है रस अयन मतलब होता है आश्रय कभी जो रस का आश्रय कभी गुरुपाद पद में तो संपूर्ण रस की बुद्धिमान थे। इसलिए रूपों को समझ गया तिथि पर हम जो रूपानुगत है जिसको हमारे गुरुपाद पद में रूपों को समझ गया तिथि को उन्होंने रूप सनातन गौरी मठ में उनके विशेष पुस्तक तीन दिन पांच पांच दिन तक एक रूप गोस्वामी का विषय ऊपर में वो जो विवेचना करते थे जिन लोगों ने आप लोगों ने श्रवण किया है आप लोगों को पता है कि कितने गंभीर से गंभीर विषय को लेकर के गुरुपाद पद में विवेचना करते थे इस विषय पर। इसलिए नर मतलब रस आश्रय नर मतलब होता है ज्ञान अयन मतलब होता है आश्रय गुरुपाद पद में ज्ञान का प्रतिपूर्ति थे। आप लोगों ने देखे होंगे गुरुदेव जब यहाँ बैठते थे क्या गुरु का अंदर प्रभाव सबके सब चुप हो गए थे। आज गुरुदेव चले गए नहीं तो यहाँ पर एक ऊपर नीचे सब लोग भरे हुए होते थे केवल गुरुदेव बैठ गए कोई घर में नहीं जा सकता है। इसलिए गौड़ी वेदांत साहित्य बढ़ाते समय इसलिए वहां पर अगर किसको पता चले गए नारायण महाराज आ गए गुरुदेव आगे कोई इतना मत नहीं थे अगर नारायण महाराज आ गए जैसे सबके सब हाथ करके आज चुपचाप के साथ बैठ जाएंगे क्या बैठे समय क्या प्रभाव क्या उनका आत्म का देह क्या सोच नहीं सकते लगता है गुरुदेव इधर देख रहे नहीं
भी था, हम लोग पास हो रहे थे, ये सब चीज हम लोगों ने देखा है। इसलिए सचमुच से हर दृष्टिकोण से महाराज जागर की जो विभूति, जो महत्व सचमुच से जो उनको युवाचार्य जी की बात किया गया, सचमुच से वो जूप का एक विशेष आचार्य के रूप में आ गए थे ब्रज मंडल, गौर मंडल और नेत्र मंडल में। हम तो न तीन मंडल में उस समय जैसे वैष्णव सार पर श्री जगन्नाथ दास को स्वामी हो गया था, उसी तरह हमारे गुरुपाल वर्मा का नाम भी संपूर्ण केवल भारत नहीं संपूर्ण पृथ्वी से जिनका नाम की जो महिमा सब जगह गाते हैं। इसलिए हम लोग बड़े सौभाग्य ऐसे गुरुपाल वर्मा का जन्म का दाता मिला, जिनकी कृपा जिनकी दर्शन मिला, जिन दृष्टिकोण से हम धन्य है। हम प्रार्थना करते हैं गुरुदेव महाराज पर कृपा करें, जैसे हम लोग इनके आदि करते हैं संपूर्ण कृपा भगवान के भजन में हम दे सकें। जय सारा गुरुदेव कृपा जी महाराज का कृपा नाम पावन हो। हरे कृष्णा। आप लोगों ने उनका कथा सुन के से उनकी महिमा सुनी है, ने बताया कि वयम जो भगवत की गणना करते हैं, जो ये मेरा है ये पराया है, ये धृतराष्ट्र का विचार है। जब पहले इसको भी बताया मामका पांडवा से ही वो एक राजा होते हुए भी उसके अंदर क्या विचार है, ये मेरा है और ये पांडव है, अपने भाई के पुत्र को अपना नहीं सके दिखाया गया। कोई भी कहीं से भी किसी का भी शिष्य हो तो इसे दोनों से कोई फर्क नहीं रखा, इसका कारण भी एक है। क्या है, गुरु जी का मन पास जब किया ब्रह्मचर्य नाम का गौर नारायण जितने भी अवतार अवतीर्ण हुए हैं तो जो अपने अपने गोईश्वर को लेकर ही जगत में आए हैं, वहां पर ऐसे नहीं कृष्ण के गोईश्वर को ले आए, भगवान राम के गोईश्वर ले आए, जागरण से हमारे को
থাকো, ছেলেটি কেউ জানে জানা নাই, সৌরভ মন্ডল তুমি যেখানে থাকো, তোমার মা তোমার প্রতীক্ষা করছে আমাদের গায়ের পিছনে এসে তুমি এখানে এসে দেখা করো। হরে কৃষ্ণ নমস্কার সত্যতীর্থ মহারাজ। সন্তুষ্ট হই কোথায়,
मोर पुत्र मोर सखा मोर प्राणपते ऐ भावे जई मोरे करे शुद्ध भासे कृष्ण अवर सखा अवर पुत्र अवर प्राण प्रियतम ऐ भावना लिए जा रहा भजन करें भक्ति करें भगवान बोलने की आमी तादेर प्रेमे अधीन भई ताई श्री बोलें माता मोरे पुत्र भावे परे लालन पारो अति हीन ज्ञान परे तार वास सखा शुद्ध सत्य परे स्कंद आरोहा तुम्हें कौन पर लो तुम्हें आमी सब आवार प्रिया जदि मान करी करे भर्षण बेदस्तुति भरीते भर मोर मोर एई सब भाव लइया करिमु अवतार करिमु विविध विविध लीलार प्रचार एई जन्म महाप्रभु सच्चिदानंद गौर हरि आसे सेई ब्रज भाव सिंधुर बिंदु प्रदान करुवा সেই ভাব সিন্ধুর এক বিন্দু যদি কেউ লাভ করতে পারে কৃষ্ণ আমার আমি যে তাহা এই ভাবে পুত্র ভাব সন্ত ভাব প্রিয়তা ভাব নিয়ে ব্রজবাসী গণের ব্রজগণের আনুগত্যে সেই ভাব বিন্দুকে লাভ করতে যাতে লাভ পারে সেই কারণে ভগবান গৌর হরি এই ভাব প্রেম দান করলেন জগৎকে এইভাবে আমরা সেই গৌর হরির স্থান পূর্ব ভাগীরথী পূর্ব তিনি অন্তর্দীপ মায়াপুর দর্শন করে আসতাম মহাপ্রভু হলেন অবদার অবতার পরম উদার গুরু পাঁচ পদ্ম তিনি হলেন মহা মহাবদান্ত পরম তাই তিনি কি করলেন সেই গৌর হরির ভাবধারা তাহার ভাব রসে স্নাত হয়ে সেই ব্রজ প্রেম সিন্ধুর বিন্দু করা যাতে আমাদের হৃদয়ের মধ্যে সঞ্চারিত হয় প্রবাহিত হয় যাতে আমাদের জীবনে লোভ লালসা কিঞ্চিত মাত্র উদয় হয় আমাদের গন্তব্য স্থল আমাদের উদ্দেশ্যকে যাতে আমরা সঠিকভাবে ধরে নিতে পারি সেই ভাব সেই চিন্তা সেই জাগরণ জাগিয়ে ভক্ত সুদীর হৃদয়ে হৃদয় কমলকে তিনি বিকশিত করেছেন আজকে আমরা সেই গুরুপাদ পদ্মে পুনঃ পুনঃ প্রণত হই তাহার অমৃত ধারা যেন আমাদের হৃদয়ের মধ্যে সদা সর্বদা সঞ্চিত হয় এখন সময় অতিরিক্ত হতে যাচ্ছে এখন আরতি প্রারম্ভ হবে তাই তাহার পূর্বে বলি আগামীকাল আমাদের পরিক্রমা সংস্কৃত প্রভাবিত করুন জন্মদিন এবং সেই সঙ্গে সঙ্গে আমরা এই স্থান থেকে প্রথমে রাধা কুণ্ডে পশ্চিম তটে ও গ্রামে আমরা যাব সেই স্থান থেকে আমরা বিদ্যানগর কলেজের রাস্তা ধরে আমরা জন্মদ্বীপে যাব আর সেইখান থেকে মদতরুন্দ্বীপ যাব মামগাছি সেইখানে তো সেই মামগাছি যাব আর সেইখানে আমাদের জল খাবার দেওয়া হবে ব্রেকফাস্ট প্রসাদন দেওয়া ফার্স্ট গোয়ালা রাধা কুণ্ড পর আফটার দেন উইল গো টু জন্মদ্বীপ এন্ড মামগাছি দেন কাম্পেন রিটার্ন হিয়ার তো লাল প্রসাদন হিয়ার পহলে হম গোয়ালা যায়গে রাধা কুণ্ড পর
और वहां से हम जाएंगे जन्मोदी, तो जन्मोदी भोग करके वापसी जाएंगे। इस प्रकार हम लोग कल की यात्रा पूरी करेंगे। अभी तक हम लोगों की ये नवद्वीप परिक्रमा यात्रा सफल पूर्वक चलती रही। तो अभी हम लोग इस रूप में कल परिक्रमा करेंगे और परसों गौर जन्मोत्सव मनाया जाएगा। इसी प्रकार यह कार्यक्रम सुचारू ढंग से चलेगा और जिसमें देशभर जरा पालन मोहन पर जमा हम बोला हो इनके देशा भाड़ा 150 रूपये 150 टाका पर हेड 40 टका प्रतिदिन जेवन जाते पर हेड 40 टका और पूरा रिक्शा 150 टका 150 रूपीज पर रिक्शा 2 पार्सल और 1 पार्सल अगले 40 रूपये कल 150 रूपये का रिक्शा है और एक व्यक्ति के लिए 40 रूपये ट्रॉली में। अच्छा